अस्सलाम वालेकुम जी। आज की वीडियो में बात करेंगे कैनवुड कंपनी के न्यू मॉडल वॉशिंग मशीन के बारे में जो है जी 23159 SA जी। ये जी पावर वॉश है जो कि कैनवुड कंपनी ने अभी रिसेंटली लॉन्च की है। इसको ऑपरेट करने के लिए जी 3 बटन दिए जाते हैं। फर्स्ट जो है वो जी स्पिन टाइम है, जहां से आप स्पिन का टाइम सेट कर सकते हैं। और सेकंड है जी वॉश सिलेक्टर का, जिसके अंदर आप वॉश पे रखना है या फिर पानी ड्रेन करना है, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अगर आप ड्रेन पे रखेंगे तो पानी ड्रेन होगा, उसके अलावा पानी अगर पाइप गिर भी जाता है तो पानी ड्रेन नहीं होगा। और थर्ड जो है जी वो है जी वॉइस सिलेक्टर, जिसके अंदर आप जेंटल पे या फिर नॉर्मल पे रखेंगे। अगर कपड़े ज़्यादा हैं तो फिर आप जेंटल पे, अगर कम है तो फिर आप नॉर्मल पे। और जो आखिरी बटन है वो है जी टाइमर वाला, जिसके अंदर आप वॉश का टाइमर इजीली सेट कर सकते हैं। वॉशर कैपेसिटी की बात करें तो ये तकरीबन 10 kg कैपेसिटी के साथ दी जाती है। इसमें एक टाइम में 10 kg तक कपड़े इजीली वॉश कर सकते हैं। इसके अंदर जी वाटरफॉल का फंक्शन दिया जाता है। और उसके अलावा इसके अंदर जी आपको फिल्टर नज़र आता है, जिसके अंदर कोई छोटे धागे वगैरह जो होते हैं वो इसके अंदर ऑब्जर्व हो जाते हैं। और इसके ड्रायर की बात करें तो ये 6 से लेकर 8 kg तक इसका ड्रायर दिया जाता है। इसमें एक टाइम में मैक्सिमम 8 kg तक कपड़े इजीली ड्राई भी कर सकते हैं और रिंस भी कर सकते हैं। इसके अंदर पानी ऐड करने के लिए पाइप दिया जाता है, जिसके साथ आप इसके अंदर पानी ऐड करके कपड़ों को इजीली रिंस कर सकते हैं। कैनवुड कंपनी की वॉशिंग मशीन की वारंटी की बात करें तो ये आपको मार्केट में भी 1 साल वारंटी के साथ मिलती है। क्योंकि वॉशिंग मशीन की क्वालिटी तो अच्छी होती है, लेकिन वारंटी की वजह से इसमें थोड़ी सी जो सेल है इसकी कम हो जाती है। ये जी बिल्कुल ब्रांड न्यू मॉडल है, जिसके अंदर आपको नए नए फंक्शन देखने को मिलेंगे। इसमें जो मेन फंक्शन है जी वो जी पुल सीटर का। इसके अंदर एक बड़ा और 3 छोटे पुल सीटर दिए जाते हैं, जिससे इसकी वॉशिंग क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। हम बात करते हैं जी इसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन की। अगर आप सिर्फ और सिर्फ वॉशर चलाते हैं तो ये वॉश के ऊपर 180 वाट तक इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती है। और इसके ड्रायर की बात करें तो ये तकरीबन 70 वाट तक इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। और अगर आप दोनों चीज़ें चलाते हैं तो ये 350 से लेकर 370 वाट तक की इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। और इसको आप 220 से लेकर 240 वोल्टेज के ऊपर इजीली चला सकते हैं। इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में आपको 38,000 से लेकर 42,000 के दौरान इजीली मिल जाती है। इसको ऑर्डर करने के लिए फिर इसके दूसरे मॉडल का रिव्यू देखने के लिए हमारे चैनल को विजिट करें। और इसको ऑर्डर करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट